हेलो फ्रेंड्स, कुक बाइट्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट तृप्ति सक्सेना। आज हम बनाएंगे दाल महारानी। तो चलिए, दाल महारानी बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है आप एक बार देख सकते हैं। 1 कप फ्रेश क्रीम, हल्दी स्वादानुसार, नमक स्वादानुसार, 1 चम्मच घी, 1 चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, मिर्चा स्वादानुसार, 1 कप प्यूरी अनियन प्यूरी, 1 कप टोमेटो प्यूरी, गरम मसाला स्वादानुसार, 100 ग्राम राजमा, 100 ग्राम मसूर की दाल जो कि हमने पहले से बॉईल कर रखी है, हींग चुटकी भर, 2 हरी मिर्च कटी हुई, 2 लौंग, 2 बे लीव्स, 1 बड़ा चम्मच बटर, 1 छोटी चम्मच जीरा। ये सबसे पहले हम गैस ऑन करते हैं। गैस ऑन हो गई है। अब हम इसमें अपना देशी घी डाल देंगे। देशी घी हमारा पिघल गया है। अब मैं इसमें अपना अनियन प्यूरी डाल दूंगी और अब मैं इसमें अपनी टोमेटो प्यूरी डाल दूंगी। अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट मैंने डाल दिया है। जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने के बाद मैं इसमें सॉल्ट डालूंगी। सॉल्ट आप अपने अकॉर्डिंग डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर भी आप अपने अकॉर्डिंग डालेंगे। एंड ये मैंने बे लीफ डाल दी। एंड थोड़ा सा मैं इसमें बटर ऐड कर दूंगी। और इन सबको प्रॉपरली एक साइड से मिला दूँ। थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूंगी जिससे कि हमारा मसाला बिल्कुल भी जले नहीं। इसमें थोड़ी सी मैं हल्दी डालूंगी। ये मैं हींग डाल रही हूँ और इसी में मैं थोड़ा सा ये मलाई डाल देती हूँ, यानी कि फ्रेश क्रीम। इन सबको मिक्स कर देती हूँ आपस में। एंड ये जो गरम मसाला हमने लिया था इसे पूरा डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते रहना जिससे कि आपका मसाला बिल्कुल भी जले नहीं। अब मैं इसको लिड से कवर कर देती हूँ सिर्फ 5-10 मिनट के लिए। जैसे ही इसका मसाला पक जाएगा, तेल हमारा ऊपर आ जाएगा, घी जो भी है, और उसके बाद हमें पता चल जाएगा कि हमारा मसाला पक गया है। घी हमारा ऊपर आना स्टार्ट हो गया है। थोड़ा सा और कर देते हैं हम। ये देखिए, हल्का हल्का सा तेल ऊपर आने लगा है। डैट मीन्स कि हमारा मसाला पक रहा है। अब मैं इसमें अपने किडनी बीन्स यानी कि राजमा डाल रही हूँ। एंड ये मसूर की दाल जो मैंने बॉईल कर रखी थी, इसको भी मैंने इसी में डाल दिया। इन सबको एक बार फिर से मिला लेंगे आपस में।
इसमें मैं पानी ऐड करूँगी। पानी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करेंगे, क्योंकि आपको अपनी दाल गाढ़ी रखनी है, पतली रखनी है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। दाल महारानी है ये, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये थोड़ी सी गाढ़ी ही रखी जाए, ज़्यादा हम पतला नहीं करेंगे। बट बहुत से लोग दाल पतली खाना पसंद करते हैं, तो इसलिए ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं इस चीज़ के लिए बिल्कुल भी फोर्स नहीं करूँगी। इसमें मैं थोड़ा सा बटर ऐड कर रही हूँ वापस से, क्योंकि इसमें महारानी है ये दाल की, तो इसमें आपका फ्रेश क्रीम भी जाएगा, बटर भी ऐड होगा। मास्टर प्रॉपर्ली वापस से मिक्स कर दें एंड इसे बॉयल होने देंगे। हमारी दाल में बॉयल आना स्टार्ट हो गया, बॉइलिंग आना स्टार्ट हो गया है। तो चलिए, मेरी दाल हो गई है रेडी। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ, गैस बंद करती हूँ। थोड़ा सा मैं बटर डाल दूंगी। गार्निशिंग के लिए एंड देन क्रीम। आपकी दाल महारानी रेडी है। अगर आपको हमारी बनाई हुई दाल महारानी पसंद आती है तो आप हमारी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।